हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि 2x2 रूबिक्स क्यूब को कैसे सॉल्व करते हैं। सो लेट्स स्टार्ट सॉल्विंग इट। सो फ्रेंड्स, बिफोर आई स्टार्ट वीडियो, डू सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक द वीडियो एंड शेयर द वीडियो। तो अब हम सीख लेते हैं कि इसे कैसे सॉल्व करते हैं। सीखने से पहले हम इसके कुछ बेसिक नोटेशंस और पीसेस के बारे में समझ लेते हैं। इस क्यूब में खाली एक ही टाइप ऑफ पीस होता है, वो कॉर्नर पीस, जिसमें 3 कलर होते हैं। जैसे ये वाला कॉर्नर, ये सारी कॉर्नर पीसेस हैं, सब में 3 कलर हैं। इसमें 3x3 क्यूब की तरह सेंटर पीस और एज पीस नहीं होते, इसमें खाली कॉर्नर पीस होते हैं जिसमें 3 कलर होते हैं। तो अब इसकी कुछ हम बेसिक नोटेशन समझ लेते हैं। अगर ये होती है राइट साइड, ये लेफ्ट साइड, ये अप साइड, ये डाउन साइड, ये बैक साइड एंड ये फ्रंट साइड। अगर हम आर साइड को, इस साइड को, लेफ्ट राइट साइड को क्लॉकवाइज मूव करेंगे तो इसे कहेंगे हम आर, एंड एंटी क्लॉकवाइज करेंगे तो आर डैश, और लेफ्ट साइड को क्लॉकवाइज करेंगे तो एल, एंटी क्लॉकवाइज करेंगे तो आर डैश। और अगर फ्रंट साइड को हम क्लॉकवाइज मूव करेंगे तो एफ, एंटी क्लॉकवाइज एफ डैश। अप साइड को क्लॉकवाइज करेंगे यू एंड एंटी क्लॉकवाइज यू डैश। एंड डाउन साइड को क्लॉकवाइज मूव करेंगे डी, एंटी क्लॉकवाइज करेंगे डी डैश। ऐसे बैक साइड में क्लॉकवाइज मूव करेंगे बी एंड एंटी क्लॉकवाइज बी डैश। तो अब इस क्यूब को मैं स्क्रैम्बल कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे क्यूब स्क्रैम्बल कर दी है। अब हम सीखेंगे कि कैसे सॉल्व करते हैं। पहले हमें वाइट साइड सॉल्व करनी होती है, तो उसके लिए हम कोई भी वाइट साइड को हम अपने अप साइड ऊपर रख लेते हैं। तो जैसे हमने ये वाला पीस लिया है तो इसको हमने ऊपर रख लिया अपने। तो अब हमें इसके साइड में पूरा लगाने के लिए हमें इसके साइड के पीसेस देखने होते हैं। तो जैसे हमें इसके साइड में लगाना है तो हम ये वाला पीस देखेंगे, जिसमें यहाँ पे वो वाला पीस लगेगा जिसमें कलर रहेगा वाइट और पिंक। तो अब हम देख लेते हैं कि यहाँ वो पीस कहाँ पे है। तो ये वाला पीस नहीं है, वो ये भी नहीं है, ये वाला पीस है। जैसे इसमें वाइट है और पिंक है, ये वाला पीस लगेगा हमारा यहाँ पे। तो हम इस पीस को इसके नीचे ले आएंगे, जहाँ पे हमें लगाना होता है उसके नीचे ले आए हम। तो यहाँ पे हमें एक एल्गोरिथम लगाना पड़ता है। वो एल्गोरिथम होता है आर, आर डैश, डी डैश, आर डी, आर डैश, डी डैश, आर डी। ये वाला फॉर्मूला में तब तक लगाना होता है जब तक हमारा पीस ऊपर तक नहीं जाता। तो जैसे कि मैंने इसको 3-4 बार लगाया, तब जाके हमारा पीस ऊपर लगा है और ये दोनों कलर मैच हो गए। ऐसे ही हमें इस साइड वो पीस लगाना है जिसमें वाइट और ग्रीन कलर हो। तो जैसे ये वाला पीस है, इसमें वाइट और ग्रीन कलर है, ये ऑलरेडी पोजीशन पे है, बस हमें वो एल्गोरिथम लगाना है। तो वो एल्गोरिथम लगा देते हैं, आर डैश डी डैश आर डी, आर डैश डी डैश आर डी, आर डैश डी डैश आर डी, आर डैश डी आर डी। ये वाला फॉर्मूला लगा के हमने ये वाला पीस भी लगा दिया है। तो अब बस हमें खाली यहाँ पे ये वाला पीस लगाना है, तो हमारा वाइट साइड कंप्लीट हो जाएगी। तो वो वाला पीस भी हम ढूंढ लेते हैं, और यहाँ पे वो पीस लगेगा जिसमें वाइट कलर हो और रेड कलर हो। तो अब हम देख लेते हैं, जैसे ये वाला पीस है, ये वाला ही लगेगा यहाँ पे। तो इसको हम अपनी साइड में ले और फॉर्मूला वही वाला एल्गोरिथम लगा देंगे, आर डैश डी डैश आर डी। इसको अब तब तक लगाते रहेंगे जब वो पीस लग ही जाता। तो अभी पीस लग चुका है ये वाला, और अब हमें सॉल्व करनी है इसकी नीचे की साइड। तो इसे सॉल्व कर लेते हैं हम। और इसके फिर जब ये वाला पीस हमारा पूरा हो जाता है तो हमें लेनी होती है इसकी अपोजिट साइड येलो। यहाँ पे येलो साइड लगी है। तो इसमें आपको 2 इंटरफेसेस देख सकते हैं, जिसमें हमें ऊपर 1 पीस या 2 पीस दे रखा होगा, या फिर कोई पीस नहीं दे रखा होगा। जैसे इसमें हमें कोई पीस नहीं दे रखा, तो अब हमें यही वाला एल्गोरिथम लगाना है वापस से, आर डैश डी डैश आर डी। और ये वाला फॉर्मूला तब तक लगाते रहेंगे जब तक हमारा एक पीस ना लग जाए। तो अब हमारा ये वाला एक पीस लग चुका है, तो अब हमें लगाना है दूसरा पीस।
तो जैसे दूसरा पीस ये है, इसको हम अपने फ्रंट में ले आएंगे। तो फिर से हमें ये वाला एल्गोरिथम लगाना है, आर डैश डी डैश आर डी। ये वाला हम तब तक लगाते रहेंगे जब तक लग नहीं जाता। तो 2 साइड लग चुकी है, अब हमें इसकी बाकी लगाने हैं। सेम फॉर्मूला लगेगा, आर डैश डी डैश आर डी। ये लग चुका है, ये लगाना है अब हमें, ये भी लग चुका है। अब हमें खाली साइड के पीसेस सॉल्व करने हैं, जो कि अभी कोई अपनी कॉर्नर पीस से मिला नहीं हुआ। जैसे कि ये वाला पीस लगने यहाँ पे और ये वाला लगने यहाँ पे, तो ये नहीं लगेगा। तो इसके लिए भी एक एल्गोरिथम लगेगा हमारा। वो अगर वो वाला एल्गोरिथम लगाने के लिए आप कोई भी साइड रख सकते हो अपने सामने। जैसे कि मैंने ये साइड रख लिया है, तो हमें एल्गोरिथम लगाना है, आर प्राइम आर डैश एफ आर डैश बी टू आर एफ डैश आर डैश बी टू आर टू। तो अब ये वाला एल्गोरिथम लगा के हमारी खाली एक साइड कंप्लीट हुई है। बाकी 3 साइड के लिए हमें फिर से यही वाला एल्गोरिथम लगाना पड़ेगा, आर डैश एफ डैश आर बी टू आर एफ डैश आर डैश बी टू आर टू। अब ये वाले लगा के हमें बस साइड में कर देना है, हमारा क्यूब सॉल्व हो चुका। तो अब हमने 2x2 क्यूब भी सीख लिया है, 3x3 क्यूब भी सीख लिया है। नेक्स्ट क्यूब आप बता सकते हैं आपको कौन सी सीखनी है। बाकी मैं इसकी सेपरेट वीडियो अगर आप चाहोगे तो मैं बना दूंगा, आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।